क्या होगा अगर इंडिया की नेक्स्ट सुपर ट्रेन पानी पे चले? नो ओवरहेड वायर्स, नो डीजल, जीरो पोल्यूशन। मीट इंडियाज फर्स्ट हाइड्रोजन ट्रेन। इसके रूफ में लगे हाई प्रेशर टैंक से हाइड्रोजन गैस सीधा फ्यूल सेल में जाती है और हवा की ऑक्सीजन के साथ मिक्स होती है। इस इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है जो मोटर्स को ड्राइव करती है। और एग्जॉस्ट से क्या निकलता है? सिर्फ प्योर वाटर वेपर। क्विक एक्सेलरेशन के लिए एक बैकअप बैटरी एक्स्ट्रा पावर स्टोर करती है। इंडियन रेलवेज के इस क्लीन एनर्जी लीप और इन डेप्थ ब्रेकडाउन के लिए विद्यावृत्ति को फॉलो करें।